क्या आपको भी ऐसा लगता है किसी के याद करने से हिचकी आती है? जी नहीं, इसका असली क्रिमिनल है आपका डायाफ्राम। जब हम जल्दी-जल्दी खाते हैं या सोडा पीते हैं जिसके कारण से डायाफ्राम इरिटेट हो जाता है और फ्रेनिक नर्व के ज़रिए ये हमारे ब्रेन को सिग्नल भेजता है जिससे ब्रेन पैनिक होकर तुरंत हमारे वोकल कॉर्ड्स यानी कि ग्लोटिस को बंद कर देता है और बंद दरवाजे से जब हवा बार-बार टकराती है, जब आवाज़ निकलती है हिचकी, तो अगली बार हिचकी आए तो समझ जाना कोई आपको याद नहीं कर रहा है। इसे रोकने के लिए ठंडा पानी पीजिए या 10 सेकंड अपनी सांस रोकिए जिससे ये साइकिल ब्रेक हो जाती है और डायाफ्राम नॉर्मल हो जाता है।